इसक्यूलस एक ऐसी दवा है जिसका नुमाया के पहलू कन्फ्यूजन है और एक अजीब बात इस पर यह पाई जाती है कि आमतौर पर जिन के दिमागों में कन्फ्यूजन पैदा हो जाए उस समय नए क्या कह रहे हैं वो कन्फ्यूजन थकावट के नतीजे में या ज़्यादा काम करते चले जाने के नतीजे में होता है और नींद से उसको आराम मिलता है लेकिन ये अजीब दवा है कि सोने से कन्फ्यूजन बढ़ता है और ये इलामत लाइकोपोडियम में भी पाई जाती है मगर इसका एक खासा है ये लाइकोपोडियम की दूसरी से इतनी नुमाया है वो इसको फ़र्क कर उनका फ़र्क करना किसी होम्योपैथ मुश्किल काम नहीं मान वो लाइकोपोडियम वो को पहचान लेते हैं बहुत ही मशहूर और बार बार इस्तेमाल वाली दवा है लेकिन इसका कन्फ्यूजन ऐसा है कि बच्चा उठता है तो शुरू में कुछ पता नहीं लगता उसको तो क्या हो रहा है यादाश्त की कमी इसका खासा है अगर ऐसा कन्फ्यूजन हो जो सोने के बाद उठने से बाद जो आपने देखा होगा नई जगह आप जाते हैं होटल में कहीं सोते हैं तो उठ कर एक कन्फ्यूजन सब मिलता है हमें ये उस रास्ता कौन सा मैं कहाँ हूँ और टॉयलेट का रास्ता किधर है बाहर का रास्ता किधर है कमरे का नक्शा कैसा है वो कन्फ्यूजन इक्फाकी हादसा है ये सफर के नतीजे में हो जाता है ऐसे मरीज का ये मुस्तकिल कन्फ्यूजन है जो एक जारी बीमारी बन जाता है और सुबह उठने की इनामत को पहचान लें आप तो फिर यह दवा पकड़ी जाएगी या मरीज मरीज के मरज पकड़ा जाएगा यादाश्त की कमी इसके साथ है गम भी अमूमन ऐसे लोगों में ज्यादा पाया जाता है आम तौर पर खुश मिजाज मगर जरा से मिजाज के खिलाफ बात हो तो भड़क उठते हैं और सख्त चिचड़ापन उस वक्त जाहिर होता है सिर्फ जबकि मिजाज या हदायात के खिलाफ कोई बात आ जाए दर्दों में यह है कि हर तरफ दौड़ती फिरती हैं प्रसल्ला की तरह मगर प्रसल्ला को गर्मी से तकलीफ बढ़ती है इसको सर्दी से बढ़ती है इसकी एक खासत यह है आंखों की सुर्खी इसमें इसको खास तौर पर याद रखना चाहिए बाद डॉक्टरों ने तो इसको आंखों की पाइल्स करार दिया है डॉक्टर टेंट ने आंखों की, की पाइल्स लिखा है मुराद यह है कि आंख के रग, रेशे जो जिनमें खून दौड़ता है वो कमजोर होते हैं और जरा सा कोई दबाव हो तो आंखें सुरख ब्लड रेड हो जाती हैं बालों के मुस्तकिल कमजोरी होती है वो आंखें सुर्खी रहती हैं ऐसे लोगों के लिए ईस्कोल बेहतरीन दवा है मैंने कहा था सर्दी से इसकी तकलीफ बढ़ती है गर्मी आ, सर्दी से आराम आता है गर्मी से तकलीफ बढ़ती है ना, सॉरी बल्ला की तकलीफ गर्मी से बढ़ती है सर्दी से आराम आता है ये जो मैंने कहा था इसकी तकलीफ़ सर्दी से कम होती है इसका ताल्लुक दर्दों से है सिर्फ बाकी चीज़ों में ये सर्दी पसंद करता है मरीज़ इसलिए इस दवा में एक तजाद पाया जाता है पलस्टिला की दर्दें गर्मी से हमेशा बढ़ती हैं और सर्दी से उनको आराम आता है इस दवा के मरीज़ की दर्दें गर्मी से आराम पाती हैं और सर्दी से बढ़ती हैं लेकिन अमूमन वैसे सर्दी तलब करता है मरीज और उसको सर्दी पसंद है